खांसी हुई और सीधा मेडिकल स्टोर से कॉफ सिरप ले आए। अब ऐसा नहीं होगा। गवर्नमेंट ने ड्रग रूल्स बदल दिए हैं और अब कॉफ सिरप्स बिना डॉक्टर की प्रिस्क्रिप्शन के नहीं मिलेंगे। लेकिन ऐसा क्यों? पिछले कुछ सालों में इंडिया मेड कॉफ सिरप से जुड़े कंटैमिनेशन के केसेस सामने आ रहे थे। कुछ कंट्रीज में इन कंटैमिनेटेड सिरप की वजह से बच्चों की मौत तक हो गई। इसके बाद गवर्नमेंट ने रूल्स स्ट्रिक्ट कर दिए। अब सिर्फ डॉक्टर ही डिसाइड करेगा कि आपको कॉफ सिरप की जरूरत है या नहीं। इससे सेल्फ मेडिकेशन कम होगा और गलत या अननेसेसरी मेडिसिन लेने का भी रिस्क कम होगा। क्योंकि कॉफ कभी कभी एलर्जी होती है, कभी वायरल इन्फेक्शन और कभी सिर्फ रेस्ट और हाइड्रेशन से भी ठीक हो जाता है। अब आप बताओ, आपने आखिरी बार कॉफ सिरप डॉक्टर की प्रिस्क्रिप्शन से लिया था या सीधा मेडिकल स्टोर से? कमेंट्स में बताओ।